से रिलेटेड इंपॉर्टेंट साउंड। पहली साउंड होती है लग, जो कि राइट चैम्बर और लेफ्ट चैम्बर में पाई जाने वाले एवी वाल्व के बंद होने के कारण होती है। ये साउंड एक प्रकार से वेंट्रिकल सिस्टम को भी रिप्रेजेंट करती है। ये साउंड बहुत ही गहरी और लंबी होती है। इसके अलावा दूसरी साउंड होती है वो होती है डब, जो कि एरोटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व के बंद होने के कारण होती है और वो वेंट्रिकल डायस्टोल को रिप्रेजेंट करती है। ये साउंड बहुत ही छोटी और बहुत ही तीव्र होती है। ये दोनों साउंड स्टेथोस्कोप के थ्रू मापी जाती है। इसके अलावा मरमर की साउंड होती है, जो एक प्रकार से वाल्व में ब्लड के असामान्य फ्लो के कारण होती है, जो एक प्रकार से एबनॉर्मलिटी की निशानी है। दूसरी साउंड्स होती है S3 तथा S4 साउंड। ये साउंड यदि छोटे बच्चों में या प्रेग्नेंट महिलाओं में एथलीट्स में पाई जाती है तो एक नॉर्मल है, लेकिन ये यदि सामान्य एडल्ट पर्सन में पाए जाते हैं तो एक प्रकार से एबनॉर्मलिटी की निशानी है। कल इस वीडियो से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाले जाएंगे। हमारी वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।